पढ़ना इकबाल, छोड़ दे तस्बीह को गिन गिन के पढ़ना इकबाल, उससे क्या हिसाब करना जो बेहिसाब देता है। So I would like to invite Amna Shafi, please come upon the dais. अलग से अल्लाह अल्लाह के पास से बिस्मिल्लाह पर से पता पता से तकबीर तकबीर पर अल्लाहू अकबर से टोपी टोपी पे सा से सना अलकी सना का जिसे जिस्म जिस्म को पाक हाय से जुगर को